दोस्तों, अगर आपने ट्रेन में यात्रा की होगी तो पटरी के किनारे लगा एक एल्युमिनियम का बॉक्स ज़रूर देखा होगा। तब आपके मन में भी ये सवाल ज़रूर आया होगा कि ये क्यों लगाया जाता है और कैसे यात्रियों की सुरक्षा करता है। आपको बता दें कि दरअसल इन बॉक्स को एक्सेल काउंटर बॉक्स कहा जाता है। इसे ट्रेन की पटरियों में 3 से 5 किलोमीटर के बीच लगाया जाता है। इसके अंदर एक स्टोरेज डिवाइस होता है जो सीधे ट्रेन की पटरी से जुड़ा होता है। यह ट्रेन के पहियों को जोड़ने वाली एक्सेल की गिनती करने के काम आता है। ये गिनती हर 5 किलोमीटर पर करता है, जिससे इस बात का पता चलता है कि जितने पहिए के साथ ट्रेन स्टेशन से निकली थी आगे भी उतने ही है या नहीं। ऐसे अमेजिंग फैक्ट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।